कुत्तों की 5 सबसे खतरनाक नस्लें। नंबर 5, चाओ चाओ। चाओ चाओ दुनिया की सबसे आक्रामक नस्लों में से एक है। वो देखने में बहुत ही प्यारा लग सकता है, लेकिन हाल ही के डीएनए सबूतों से पता चला है कि ये कुत्ते दुनिया की सबसे पुरानी नस्लों में से एक हैं, जो शायद मंगोलिया या साइबेरिया के कठोर और क्रूर वातावरण में उत्पन्न हुए। चाओ चाओ नस्ल के कुत्तों को संबंधी के तौर पर भेड़ियों के करीब माना जाता है। इन कुत्तों के आक्रामक व्यवहार को देखते हुए ये सलाह दी जाती है कि जो भी इन कुत्तों को रखे वो कुत्तों को संभालने में बहुत ही सक्षम और अनुभवी हो, क्योंकि इनको संभालना इतना आसान नहीं है। चाओ चाओ अपने साइज के कुत्तों के साथ बहुत ही आराम से रह सकता है, पर अपने से बड़े या छोटों के साथ नहीं। और अगर आपके घर में बिल्लियां या और कोई छोटा जानवर है तो हम आपको बता दें कि ये बिल्ली जैसा दिखने वाला कुत्ता आपके पेट्स के लिए बिल्कुल भी सही नहीं है। इसलिए आपको इन कुत्तों से दूर रहने की सलाह दी जाती है, क्योंकि ये और जानवरों को पसंद नहीं करता है। ऐसा माना जाता है कि ये अपने मालिक के लिए बहुत ही वफादार है, परंतु अजनबी के लिए उतना ही खतरनाक। नंबर 4, जर्मन शेफर्ड। जो लोग कुत्तों की नस्लों के बारे में ज्यादा कुछ नहीं जानते हैं, वो भी इन्हें बहुत आसानी से पहचान जाते हैं। एक समय पर हिटलर के सबसे पसंदीदा पेट रहे जर्मन शेफर्ड को आज पूरी दुनिया में पसंद किया जाता है। आमतौर पर देखे जाने पर ये कुत्ते भेड़िए जैसे दिखते हैं, जिनका रंग कुछ हल्का पीला, भूरा और काला होता है। जर्मन शेफर्ड को पुलिस के साथ एक खोजी कुत्ते की तरह काम करते दुनिया भर में देखा जा सकता है, क्योंकि इसकी सूंघने की शक्ति बहुत ही अच्छी होती है। इन कुत्तों को एक बहुत बेहतरीन गार्ड भी माना जाता है, परंतु हम आपको बता दें कि ये कुत्ते बहुत ही खतरनाक हो सकते हैं अगर इनकी ट्रेनिंग सही से ना हो तो। और अगर आप इनको घर पर अकेले छोड़ देते हैं तो इसके परिणाम बहुत ही भयंकर हो सकते हैं। 1899 में अस्तित्व में आए जर्मन शेफर्ड को अपेक्षाकृत नई नस्ल माना जाता है, जिसको शुरू में भेड़ चराने वाले लोग इस्तेमाल किया करते थे, परंतु इसकी समझ, ताकत, बुद्धि, प्रशिक्षण और इसके आज्ञाकारी होने के कारण इसको बहुत से कामों में इस्तेमाल किया जाने लगा। बहुत सी जगहों पर आमतौर पर इन कुत्तों को सार्वजनिक रूप से बाहर ले जाने की इजाजत नहीं है, जब तक कि इनके गले में पट्टा ना लगा हो। और बहुत से देशों में तो इन कुत्तों को केवल पशु चिकित्सा के दौरान ही बाहर निकालने की अनुमति है। नंबर 3, साइबेरियन हस्की। साइबेरियन हस्की को दुनिया की सबसे सुंदर कुत्तों की नस्लों में से एक माना जाता है, और कुछ लोगों के लिए तो ये दुनिया की सबसे सुंदर नस्ल ही है। नीली आंखें और बहुत सारे बाल, जो इसको एक बहुत ही अलग रूप दे देता है, मानो जैसे कि कोई भेड़िया हो। और सबसे बड़ी बात कि ये कुत्ते बहुत ज़्यादा मेहनती होते हैं। ये एक कुत्ता मानो बहुत सारे कुत्तों का मिश्रण है, मेहनती, सुंदर और वफादार। परंतु जरा ध्यान दें, ये दिखने में जितना सुंदर है उतना ज़्यादा ही आक्रामक है। इन कुत्तों को उत्तरी एशिया के विलुप्त हो चुके टैमीर वुल्फ का वंशज माना जाता है। इन नस्ल के कुत्तों को जानवरों के साथ साथ अजनबियों के साथ बहुत अच्छा बर्ताव करते देखा जा सकता है। छोटे जानवरों के साथ जैसे कि बिल्ली, इनको रखना एक भयंकर भूल हो सकती है जब तक कि आप इनको सही से ट्रेन ना करें। और हाँ, अगर आप कुत्तों के साथ नए हैं तो ध्यान रखें कि साइबेरियन डॉग आपके लिए नहीं है। और अगर आपके घर पर छोटे बच्चे हैं तो इनसे दूर ही रहें। गुर्राना और गड्ढे खोदना इसको बहुत पसंद है। अच्छी बात यह है कि यह आमतौर पर भौंकता नहीं है। नंबर 2, रॉटविलर। रॉटविलर को यह नाम जर्मनी के एक शहर रॉटविल से मिला है, जहां से ये कुत्ते पूरी दुनिया में प्रसिद्ध हुए। वैसे कुछ लोग इनको कुख्यात मानते हैं। अब ये आप पर निर्भर करता है कि आप इसे कैसे देखते हैं। रॉटविलर एक शक्तिशाली नस्ल है जो रक्षक प्रवृत्ति के होते हैं। ये कुत्ते रोमन्स कुत्तों का एक विकसित रूप है, जो उस समय रोमन्स के साथ युद्ध में भी जाया करते थे। रॉटविलर पुलिस से जुड़ने वाले शुरुआती कुत्तों में से हैं, और ये सेना में भी सम्मान के साथ काम करते रहे हैं। सबसे महत्वपूर्ण कि ये बहुत से लोकप्रिय परिवारों के संरक्षक के तौर पर भी जाने जाते हैं। रॉटविलर इंसानों को बहुत पसंद करते हैं और इनको बहुत ही फ्रेंडली माना जाता है, परंतु अगर आप इन्हें लंबे समय के लिए अकेला छोड़ दें तो ये बहुत विनाशकारी हो सकता है। ये आमतौर पर मालिकों पर आक्रामक नहीं होते हैं, परंतु रक्षक प्रवृत्ति के होने के कारण खतरा महसूस करने पर दूसरों पर हमला कर देते हैं। अपने मजबूत शरीर के कारण कई बार ये अपने साथ खेलने में भी आपको नुकसान पहुंचा सकते हैं। यूएस में रॉटविलर की आबादी करीब
2.2% है, परंतु ये अब तक करीब 1800 लोगों की मौत के जिम्मेदार हैं और इसके द्वारा घायल किए गए लोगों की संख्या इससे भी कहीं अधिक है। नंबर 1, पिटबुल। हमारी सूची में सबसे खतरनाक कुत्ता पिटबुल को माना गया है। इसकी वजह से हर साल अमेरिका में करीब 25 मौतें होती हैं। पिटबुल को एक फाइटर डॉग की तरह विकसित किया गया, जिसके लिए बहुत से खतरनाक कुत्तों की क्रॉस ब्रीडिंग कराई गई। इन कुत्तों को समय समय पर लड़ाई और रक्षा के लिए इस्तेमाल किया जाता रहा है। अपने मालिक के लिए वफादार माने जाने वाले पिटबुल के बारे में बहुत से एक्सपर्ट का कहना है कि ये कुत्ते इंसानों के साथ बहुत अच्छा बर्ताव करते हैं और किसी भी परिवार में बहुत जल्दी बहुत ही आसानी से घुल मिल जाते हैं। इनको बच्चों के साथ भी बहुत फ्रेंडली माना जाता है, परंतु कई बार इनके मालिकों के खराब बर्ताव के कारण ये आक्रामक हो जाते हैं, जिसकी वजह से इनकी एक खराब छवि बनी है। अगर आप एक पिटबुल के मालिक हैं तो आपको पता होना चाहिए कि बहुत सी जगह पर इस नस्ल पर प्रतिबंध है। 1991 में जारी एक अध्ययन में पाया गया कि पिटबुल द्वारा बच्चों पर किए गए हमलों में 94% हमलों में उनको उकसाया नहीं गया था। अकेले अमेरिका में ही पिटबुल के हमले में करीब 4300 मौतें हो चुकी हैं। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा हमें जरूर बताएं।